एक दिन किसान अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक खेत से एक सांप निकल आया। किशन डर के मारे भागने लगा। तभी आसमान से एक रंग बिरंगा तोता आया और किशन के खेत पर बैठ गया। तोता उड़ते उड़ते किशन को बादलों के शहर ले गया। वहां सब कुछ सफेद और चमकदार था। किशन खुशी से झूम उठता है, बादलों पर कूदता और तितलियों के साथ खेलता। कुछ देर बाद तोता किशन को वापस उसके घर ले आया। किशन तोते का धन्यवाद करता है और घर चला जाता है, लेकिन तभी तोता उदास होकर रोने लगता है। किशन ने पूछा, अरे तुम क्यों रो रहे हो? तोता उदास होकर कहता है, आप लोगों ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।